ओ लग ओ जोर दी लगी भाईजान तुहानू भाईजान तुहानू जोर दी तो लगी ओ भाईजान तुहानू छोटी जोर दी तो लगी ओ भाईजान हाथ धोखिया ओ दिखा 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 बस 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 बर्तन बर्तन छोड़ दे इसकी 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 भी चलो उम्मीद करता हूं आप लोग खैर से होंगे। वेलकम हो गया था वीडियो को भी लाइक चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर लो यार, क्या करते हो। आज मैं मेरा ये भाई आज हम देखेंगे इन चीज़ों की, जैसे ये दराज है वो दरवाज़ा है, इन चीज़ों की आवाज़ें निकालेंगे, इनकी चीज़ों की आवाज़ें रिकॉर्ड करेंगे, देखते हैं इन चीज़ों की आवाज़ें कैसी होती हैं। तो अगर आप लोगों ने अभी लाइक एंड शेयर नहीं किया कर लो यार, कब करोगे तुम लोग बताओ ना यार, सब्सक्राइब भी कर लिया करो यार। तो बिना किसी तरह के शुरू करते हैं। सबसे पहले ये टेबल आवाज़ सुनते हैं कैसी लगी क्या बस बस इसकी देखिए, इसकी बेड की तो आ नहीं रही सही, तो हम इसके डंडे के साथ लगाएंगे भाई, डंडे के साथ। भाई कैमरे के अंदर पता नहीं कैसे सुनाई दे रही। पंखे की सुनो भाई, पंखे की सुनो। ढीला पक्का। दरवाजे की करते हैं भाई, फॉलो कर लो यार, क्या करते हो दरवाजे की। मेरी ड्रम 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 की है अलमारी की। ये हमारा पता, हमें कैसे पता नहीं सुनाई दे रही है, कैमरे में पता नहीं कैसे रिकॉर्ड हो रही है। था यार इसको फेंक के रख दो। ये वाले दरवाजे की देखते हैं गाइस, कुंडी खड़काने की। इसकी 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 ओ लग ओ जोर दी लगी भाईजान तुहानू जोर दी तो लगी ओ भाईजान तुहानू छोटी जोर दी तो लगी ओ भाईजान हाथ धोखिया ओ दिखा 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 भाई लाइक एंड शेयर जरूर कर दो यार, करो ना यार, लाइक और शेयर सब्सक्राइब भी कर दो। इसकी देखते हैं यार गाइस। आप लोग तो सोच रहे होंगे माइक नहीं लगाया, माइक इसलिए नहीं लगाया क्योंकि वो फिर मेरी आवाज़ ही रिकॉर्ड करता, इन चीज़ों की आवाज़ ही नहीं रिकॉर्ड करता, क्योंकि वो है नॉइज़ कलेक्शन, नॉइज़ कलेक्शन। तो गाइस आगे चलते हैं, इन बर्तनों की देखते हैं गाइस। बर्तनों की देखते हैं, फ्रिज की देखते हैं गाइस। कुर्सी इसकी देखते हैं गाइस, पेटी की। पता नहीं आप लोगों को सुनाई दे भी दिया नहीं दे रही। इस तरह आगे चलते हैं गाइस। ताला भाई, भाई साहब किचन में चलते हैं गाइस, ये चलते हैं गाइस। ये क्या पड़ा हुआ है, ओए दूध पड़ा हुआ है, दूध पीऊँगा भाई। दसना नहीं मैं दूध पीना, ठीक है ना, ठीक है दसना नहीं भाई, आपने भी बताना, ठीक है। ओए दही पड़ी, ओए तुम लगा मेरा फेवरेट है, ये सबसे मेरा फेवरेट है, ये तो मैं नहीं खाता। ओए चटनी किसी खाने खा लो। ओह प्रात तुम हो बस बर्तन बर्तन। बड़ी अजीब अब इसकी ओए छोड़ दे इसकी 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 भी मोटरसाइकिल की टंकी की क्या कमाल गेर ना पया हुआ है। वेख किधर पे हैं।
चल चल मार। अरे बाबा। ओ यार गाइस लाइट चली, कोई बात नहीं, इसको बंद कर दे भाई, पेट्रोल बड़ा महंगा है। जी भाई ये तो वाले की चेक करते बाहर वाले। भाई इसकी चेक करते हैं। अबे यार इसकी चेक करते हैं। ये जो ऊपर हमारा जो फाइबर लगा हुआ है, गट्टा भी बहुत है। हाँ। तो यार गाइस लाइट चली गई है। तो मैं कहता हूँ पार्ट 2 में आके मिलेंगे। इस वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।